हेलो दोस्तों, आज मैं फ्यूल पंप और फ्यूल इंजेक्टर के बारे में जानकारी देने वाला हूँ। इसके एक एक पार्ट्स के बारे में, इसके कौन कौन पार्ट्स, इसके नाम क्या है, और ये जो है इसके बारे में फुल डिटेल आपको इस वीडियो में मिलेगी। ये जो देख रहे हैं इसका नाम है होल्डर। इसमें एक स्पेंडल लगा हुआ है और इसमें पड़ती है एक स्प्रिंग। ये है फ्यूल पंप की बॉडी। इसको मैंने पहले से खोल रखा है आप लोग को समझाने के लिए। इसमें पड़ता है एलिमेंट, ये है डिलीवरी वाल्व, और फिर इसके बाद ये लगता है इसमें रॉड। इसमें ये देख सकते हैं ये मार्का लगा हुआ है, और ये है गियर। गियर में भी मार्का लगा हुआ है। ये गियर के मार्के को फोकस करने का, ये गियर के मार्के को, और ये रॉड के मार्के, दोनों को एक साथ मिला के बांधना होता है। इसका नाम है लोअर प्लेट, इसका नाम है अपर प्लेट, अपर प्लेट। अपर प्लेट के बाद ये पड़ता है इसमें स्प्रिंग, ये पड़ता है इसमें लोअर प्लेट। ये है, इसका नाम है पिस्टन। ये मोबिल जाने के लिए छेद है ये दोनों तरफ। ये है लॉक। ये तो हो गया फ्यूल पंप की जानकारी। ये है फ्यूल इंजेक्टर। ये है फ्यूल इंजेक्टर की जो नोजल, ये है नोजल। नोजल इसमें 639 नंबर की लगती है। ये है नोजल प्रेशर राड। ये आगे से अगर कट जाए, ख़राब हो जाए या फैल जाए तो प्रेशर नहीं बनता है फ्यूल इंजेक्टर में। ये इस तरह इसके अंदर जाके लगती है। ये इसके बाद एक स्प्रिंग इसको प्रेस करने के लिए लगती है। इसका नाम है ऑटोमाइजर बूस। ये जो आप इसको टाइट करेंगे तो ये स्प्रिंग को प्रेस करता है। इसको इस तरह लगाया जाता है। ये इसमें इस तरह टाइट होता चला जाता है। ये जो आप देख रहे हैं ये नाजल की दोनों पिन इसमें लगती हैं। इन दोनों सुराख में, ये सुराख ऑयल के लिए होता है और ये भी सुराख ऑयल का ही होता है, जिसको इस तरह इसमें जो है लगाना रहता है कि दोनों पिन इन दोनों सुराख में लगे, ऑयल का सुराख इसमें रहे। ये बिल्कुल इस तरीके से लग जाएगा। ये देखिए, फोकस करने पे आपको दिखेगा। ये देखिए, दोनों सुराख इसमें जो है, दोनों पिन वाले पिन में ऑयल का ऑयल में बैठ जाएगा इस तरह से। फिर उसके बाद जो है ये है नोजल कैप नट इसे बोलते हैं। इसके जो है इस कैप नट को जो है इसमें लगा देते हैं, फिर इसको घुमा के टाइट कर देते हैं। इसके नाजिल के प्रेशर को इतना रखना है, 180 psi से 200 psi तक ही रखा जाता है, उससे ज़्यादा नहीं रखा जाता है। उससे ऊपर रखने पे इंजन काफ़ी आवाज़ करने आने लगती हैं, टक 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 कर की तरह आवाज़ करता है। और ज़्यादा लूज रखने पर इसका फुहारा सही नहीं होने से गाड़ी का या इंजन का माइलेज बिगड़ जाता है। जब आप इसको 180 तक या 200 तक
टाइट कर लेते हैं तो इसको इस तरह लॉक कर दिया जाता है। लॉक करने के बाद इस तरह इसमें कैप लगा के इसको बंद कर देते हैं। ये आपका फ्यूल इंजेक्टर तैयार हो गया। ये पंप का एयर स्क्रू है, यहाँ से एयर को निकाला जाता है। ये है एलिमेंट। एलिमेंट में ऑयल का सुराख है। 341 नंबर का एलिमेंट लगता है इसमें। ये देखिए यहाँ पे एक बिंदु है, ये अंदर आपको एक डॉट लाइन दिख रही होगी। ये आपको कॉर्नर बीचों बीच दिखेगी यहाँ पे। इसी में जाके इसका ये लॉक फंस जाता है। इसको इस तरह से डालते हैं ताकि एकदम सिधाई में जाए। इसको नोक पिलास की सहायता से लेफ्ट राइट घुमा के देख लें। ये देखिए इसमें बैठ गया है। इसका नाम है डिलीवरी वाल्व। ये ठीक एलिमेंट के ऊपर बैठता है। 358 नंबर का डिलीवरी वाल्व लगता है इसमें। इसको इसके सरफेस पे ऐसे बैठाते हैं। ये देखिए इस तरह बराबर से बैठना चाहिए। ये होल्डर में स्प्रिंग और एक्सपेंडर लगे हुए हैं। किसी किसी में खाली लंबी स्प्रिंग होती हैं और किसी किसी में जो है एक्सपेंडर लगे होते हैं। फिर इसको जो है टाइट कर लेते हैं। ये देखिए इस तरह से इसको घुमा के टाइट करते हैं। इसको इस तरह घुमा घुमा के टाइट करते हैं। फिर उसके बाद जो है ये हो गया रॉड, ये इसमें पड़ जाती है इस तरह। जिसका भी इंजन पुराना हो या नाजिल पंप चला हो, उसमें यहाँ पे प्ले हो तो बुशिंग करवा लें, हल्की प्ले हो तो चल जाएगी है। फिर इसमें आप देखें रॉड का मार्का दिख रहा है। अब इसमें गियर का भी मार्का मिला देंगे।
ये इसमें बैठ गया है। मोबाइल कैमरे से फोकस नहीं कर पा रहा है। फिर इसके बाद इसमें पड़ेगा ये अपर प्लेट। फिर इसको इससे स्प्रिंग से पुश करेंगे ऐसे। फिर ये है एलिमेंट की पिन। इसे इस मार्के वाले साइड में डालेंगे, कट वाले हिस्से को, वो भी इस तरह से। ये मार्के वाले हिस्से में ये जो लाइन लिखी हुई बनी हुई, इस लाइन को इधर मिला देंगे। फिर इसके बाद ये लोअर प्लेट को इस तरह लगा देंगे। फिर इसको पुश कर देंगे। फिर ये पड़ जाएगा पिस्टन। इस तरह हो गया। फिर इसके बाद इसको जो है लॉक लगा दिया जाएगा। हेलो दोस्तों, लॉक लगने के बाद कुछ इस तरह से इसका दिखेगा। ये देखिए, इस तरह लॉक लग गया है इसका। अब आते हैं इनसे होने वाली दिक्कतों के बारे में। जैसे आपका इंजन तेल खा रहा है, डीजल ज़्यादा ले रहा है, कोई भी आपका बाइक हो, मतलब डीजल इंजन की कार हो, इंजन हो, पंप सेट हो, जनरेटर हो, तो जैसे इंजन बैठ रहा है, गाड़ी है तो उसमें पिकअप की प्रॉब्लम है। अब तो पेट्रोल गाड़ियों में भी फ्यूल इंजेक्शन, फ्यूल इंजेक्टर आ रहे हैं। फ्यूल पंप, फ्यूल नोजल्स में भी सब लग रहे हैं। तो जब भी गाड़ी बैठ रही हो, सफ़ेद धुआं दे रही हो, या लोड उठाने में दिक्कत हो रही है, रिंग पिस्टन सब गाड़ी का पूरा काम हुआ हो, तो ये नाजिल पंप से ही दिक्कत हो सकती है। जैसे धुआं सफ़ेद दे रही है, सब कुछ इंजन में ठीक है, कि ये जो नाजिल का पॉइंट होता है, यहाँ से जो है जब इसका फुहारा गड़बड़ा जाता है, तो यहाँ से कच्चा तेल जो फुहारा ना बन के बूंद बूंद में हेड के पिस्टन पे गिरता है, जिससे तेल जल नहीं पाता है और सफ़ेद धुआं देता है। ये ऑटो में भी होता है, सभी डीजल गाड़ियों में होता है। अगर ऐसा हो, समझ जाइए कि आपके सफ़ेद धुआं अगर गाड़ी दे रही है, समझ जाइए कि आपका नाजिल चू रहा है। और आँख में लग रहा है, समझिए कुछ ज़्यादा ही वो चू रहा है, इससे माइलेज की भी प्रॉब्लम आ सकती है। ये फ़िलहाल जो आप देख रहे हैं फ्यूल पंप, फ्यूल इंजेक्टर, ये पंप सेट जो खेतों में पानी चलाए जाते हैं उनके हैं। फ़िलहाल मैंने तो इसके बारे में डिटेल वीडियो जो है बनाया है। अब जो इसकी फ़िटिंग वाली वीडियो अलग से बनाऊंगा। एक और है जिसमें बजाज टेम्पू के जो है डीजल टेम्पू आते हैं, उनका फ्यूल इंजेक्टर, फ्यूल पंप है, उसकी वीडियो भी मेरी जो है इसके बाद वो भी आने वाली है, उसे आप लोग देखिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो।